हाँ जी, ये पाकिस्तान का दूसरा हॉट आइटम है। ये हर एक की जरूरत है। जिसने करोड़ों का भी सेटअप लगाया होगा ना, उसने इस परिंदे को लाजमी रखा होगा। क्यों? ये उसको लाखों का बच्चा पाल के देता है। और नए जितने भी बंदे हैं वो लाजमी इस पेड़ को लगाएं, इससे ग्रो करें, 1 साल इसका बिजनेस करें, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली ग्रो करेंगे। ये नॉन रिंग रोजा कोली बर्ड है, कोमल लटीनो। ये उसके बच्चे हैं। ये जोड़ा इस टाइम 3000 से शुरू होता है और 6 से 7000 तक जाता है। आपको एक सीजन का जो प्रॉफिट है ना, प्रॉफिट ये कम से कम आपको एक सीजन का प्रॉफिट जो है 20 से 25 हजार का आराम से दे दिया जाता है। इससे ज्यादा भी दे जाता है अगर बहुत अच्छा कोई पेड़ निकला है।